गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। तो रेशमा प्रदीप जी की मांग थी कि हम स्नीजिंग चैलेंज करें, तो हमने काली मिर्च के साथ अपना वीडियो डाल दिया है, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और आज उनकी रिक्वेस्ट थी कि हम लॉन्ग ग्रास से चैलेंज करें, तो चलिए चैलेंज स्टार्ट करते हैं। हम नीचे से ढेर सारे घास चुरा के लाए हैं, वो भी भरी रात में। इस चैनल के लिए मुझे सुबह सुबह उठाया गया है। चलिए, तो अगर आप आज अपनी नाक बंद करें और चीटिंग की ओके। ठीक ना नहीं। गैस बहुत ज्यादा गुदगुदी हो रही है। हुआ ही नहीं। एक दूसरे की नाक में डाल के तो हुआ नहीं, अब हम अपनी अपनी नाक में डाल के ट्राई करते हैं। तब तो मैं जीत। हाँ, गाइस आप देख सकते हैं मैं फिर से जीत गई। अपना नेक्स्ट चैलेंज प्लीज कमेंट में बताइएगा। थैंक यू सो मच हमारी वीडियो देखने के लिए। चीटिंग करती हैं आप, अपनी सांस रोक लेती हैं ये अंदर अपनी। नहीं, मैंने रोका नहीं था, रोका इस बार था। मैंने किया था।